वेलकम बैक टू एन न्यू ब्लॉग। और गाइस पीछे का आज पहले ही आपको बोल रहा हूँ, थोड़ा इग्नोर कर लेना क्योंकि आज हम जा रहे हैं कहीं पे घूमने। और जब भी कहीं पे घूमने जाते हैं भाई सुबह सबके घर पे यही हाल होता है। और अभी बजे सुबह के 7:15 हो रहे हैं। और आप भी सोच रहे होगे मैं इतनी सुबह 7 बजे संडे के दिन नहा धो के तैयार भी हो गया हूँ क्योंकि आज हम जा रहे हैं घूमने। और इतनी आसानी से नहीं बताऊंगा आज मैं कि हम कहाँ पे जा रहे हैं क्योंकि फिर आप लोग को स्किप कर देते। और हाँ, जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर दो चैनल को। और थैंक यू, आपने मेरे इतनी जल्दी 69 से 86 सब्सक्राइबर करा दिए। 86 अब बस 14 बच्चे, सिर्फ 14 जल्दी से करा दो यार सब्सक्राइबर। और चलो अभी हम थोड़ी देर तक जाएंगे वहाँ पे और मैं पूरा तैयार हो चुका हूँ। और चलो देखते हैं अब हम कैसे रहेंगे। और हाँ, मैं इतनी जल्दी तो आज आपको बताने नहीं वाला, सीधा उधर पहुँच के ही बताऊँगा ये कौन सी जगह है। और बाकी जो भी हम रास्ते में करेंगे वो तो दिखा दूंगा, लेकिन ये नहीं बताऊंगा कि कहाँ जा रहे हैं। और हाँ, जो मर्जी कर लो, लेकिन मेरे को नहीं पता इस वीडियो में जितने व्यूज़ होंगे उससे डबल सब्सक्राइबर होने चाहिए क्योंकि यार आप लोग वीडियोस देखते हो सब्सक्राइब नहीं करते, इसलिए जल्दी से जाके सारे लोग सब्सक्राइब कर दो चैनल को। घर पे जितने फोन है 10, 15, 20 सबसे कर दो, सबसे कर दो। फिर देखना कैसे खतरनाक ब्लॉग आएंगे, जैसे जिस दिन मेरे 100 से ज़्यादा सब्सक्राइबर होंगे। सो चलो अभी हम आपको मिलेंगे जब हम जाएंगे घूमने। अभी हम पहुंच चुके हैं लखनपुर। और आप में से थोड़े बहुत लोग समझ गए होंगे कि हम कहाँ पे जा रहे हैं आज। शायद से आप में से थोड़े बहुत लोग समझ गए होंगे कि हम कौन सी जगह जा रहे हैं। और अभी हम पहुंचे लखनपुर। सो आपको बाद में हम मिलते हैं। अभी हम पहुंच चुके हैं अपनी डेस्टिनेशन में, जो कि है नकोदर। हम आए हैं नकोदर और पीछे ढूंढ की आवाज आ रही होगी। तो चलो अभी आपको इंतजार। सो गाइस, अभी हम आ चुके हैं अंदर नकोदर पे। और ये सामने उनकी फोटोज वगैरह, मतलब पिक्चर्स वगैरह लगी हुई हैं। ये उनकी पूरी झील है जहाँ पे उन्होंने मतलब अपनी शायद से गाड़ी अपनी बीच में डाल दी थी। और ये पूरा ऐसे मतलब बाहर से थोड़ा सा व्यू है नकोदर का। और ये अंदर जहाँ पे उनकी ऐसे मतलब पिक्चर्स वगैरह लगी हुई हैं, फोटोज वगैरह लगी हैं उन सब की। ये ऐसे पूरा अंदर लोग काम भी कर रहे हैं यहाँ पे। और ये बाहर से व्यू है उनका। और अभी हम आ चुके हैं दूसरी वाली जगह पे नकोदर की। मतलब 3 टोटल प्लेसेस है, वो फर्स्ट थी, अभी ये सेकंड वाली है। और ये जो लोगों ने ट्रॉफीज वगैरह चढ़ाई हैं इनको, ये पीछे गाड़ियाँ वगैरह चढ़ाई हुई है, सब कुछ यहाँ पे रखा हुआ है। ये भाई इतनी ज़्यादा ट्रॉफीज देख के मेरे को नहीं लगता था कि इतनी ट्रॉफीज भी कोई देगा इनको। मतलब इतनी ज़्यादा ट्रॉफीज भाई, यार क्या बताऊँ, मतलब देख के भाई मज़ा आ गया। इतनी ज़्यादा ट्रॉफीज, ये देखो पूरा मतलब भरा हुआ है। अंदर चेयर रखी है, इनकी पिक्चर तक रखी है। ये स्कूटी दी हुई है लोगों ने, इलेक्ट्रिक स्कूटर्स दिए हैं। इतने मतलब इतने वर्ल्ड कप तक के लोगों ने अपने वो दिए हुए हैं यहाँ पे ट्रॉफीज वगैरह। और ये भाई अभी ना देखना यहाँ पे ना, आपको एक चीज़ दिखाऊंगा मैं। ये अभी तो आ गया बाइक्स का, जो इन लोगों ने इनको बाइक्स वगैरह चढ़ाई है। और ये जो ट्रॉफी है ये बिग बॉस की है, जो प्रिंस जीता था ना बिग बॉस, उसने अपनी ट्रॉफी यहाँ पे चढ़ाई थी। जो ये वो वाली ट्रॉफी है बिग बॉस की। और लोगों ने अपना सिल्वर प्ले बटन तक चढ़ाया हुआ है यहाँ पे। बस आपका भाई भी ऐसे मेहनत करके अपना सिल्वर प्लेट बटन जल्दी से अपने घर पे लाएगा। और ये लोगों ने पिक्चर्स वगैरह चढ़ाई हुई है यहाँ पे। और वो साइड पे पड़ा है ये बिग बॉस का, जो उनका वो होता है, मतलब ट्रॉफी होती है बिग बॉस वालों की। ये सब यहाँ पे भाई मतलब इतना मज़ा आया। और ये लोगों ने प्लेन वगैरह चढ़ाए हुए हैं। ये बाहर ऐसे पिक्चर्स वगैरह। पुनीत मेरे से दूर बैठा है। अभी हमारे थे सैंडोज रेस्टोरेंट। और ये देखो यहाँ पे कितना अच्छा एक बाहर व्यू पॉइंट है। ये देखो भाई कितना सही व्यू पॉइंट है पीछे। ये पूरा ऐसे टेबल्स वगैरह लगे, अगर किसी को शाम को आके बैठना है तो यहाँ पर मस्त बैठो। और सामने इतना सही व्यू आ रहा है, रुको आपको दिखा दूँ पूरे सामने का व्यू। ये देखो भाई कितना तगड़ा व्यू आ रहा है सामने। और वो आसमान पूरा, ये ऐसे नीचे ग्रास वगैरह लगी है ये बाहर। और वो बैठे मेरे भैया,
ये देखो बाहर आज मौसम कितना तगड़ा हो रहा है। अभी हो रहे हैं रात के 8:20 और अभी हमने एक टोल टैक्स पास किया है पठानकोट को। और जैसे ही हम उससे आगे इतनी तेज बारिश हो रही है, देखो आपको दिखाता हूँ नीचे, मतलब पूरी रोड पे एकदम से पानी भर गया। जो बारिश मतलब लाइट्स भी कैसे हो रही है। और अभी हम आपको मिलेंगे घर जाके। इतनी जल्दी कितना ज्यादा पानी भर गया नीचे रोड पे, मतलब कितना ज्यादा पानी भर गया इतनी जल्दी से। ये देखो कितनी तेज बारिश हो रही है। ये देखो नीचे कितना पानी भर गया। अभी रात के 11 बजने वाले और हम बीच रोड में फंस चुके हैं। अभी यहाँ पे बारिश की वजह से एक गाड़ी रास्ते के बीचों बीच खराब होगी और उसकी वजह से पूरा 1 किलोमीटर आगे तक जाम लगा हुआ है, जिसकी वजह से हम जा नहीं पा रहे। यहाँ पे आगे पीछे हमारे टेम्पो खड़े हुए हैं, हम सारे गाड़ी में बैठे, समझ नहीं आ रहा अब क्या करना है। पूरा ऐसे मतलब जाम सा लग गया हुआ, हर जगह जा भी नहीं सकते, पीछे भी गाड़ियाँ आगे भी गाड़ियाँ हैं।